यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि हम लोग एक हफ्ते इस गार्ड को रेस्ट में रखा था, चून वगैरह देकर। अभी काट की कूड़ा जो है वो हम लोग डाल रहे। एक दो दिन में ही आ जाएगा पोल्ट्री चिक्स। तो यहाँ पर हम लोग छोड़ देंगे इसको बॉर्डर लगा के, तो आप लोगों को भी दिखाएंगे। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और कमेंट करके बताना कैसा लगता है वीडियो आपको। और मेरे वीडियो से कुछ भी हेल्प हो आपको तो आपको लाइक भी कर देना, ठीक है। तो मैं कुछ दिन बाद 2-3 दिन में आ जाएगा बच्चा, तो मैं सबको वीडियो के थ्रू दिखा दूँगा कैसे ब्रूडिंग करना है, कौन सा दवाई पिलाना है पहले, सब कुछ दिखाऊंगा। तो आप लोग एक सब्सक्राइब जरूर करके रखना, ठीक है।